रखे हैं बिंसर महादेव के यहाँ दर्शन करने आए हैं। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितने मेला वगैरह लगा है यहाँ पर। मेले में मेरी फोटो दिखाना, हम तीनों को दिखा दो। ये है मेले में घूमने वाली को। कैसा लग रहा है आपको? मजा आ रहा है? ऐसे मजा आता है आपको? दिल्ली जाऊंगी। हम तो ऐसे ही घूमते रहेंगे भाई। आप जाओ दिल्ली। देखो कढ़ाई। कढ़ाइया ना गिरा काटने वाला आप काल महाकाल